हेलो एवरीवन, आज मैं आपको सिखाऊंगा माइक्रोवेव ओवन कैसे ठीक करते हैं। हाउ टू रिपेयर माइक्रोवेव ओवन। ये मेरे पास एक ओवन है, ये काम नहीं कर रहा। अब हम इसको खोल के चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। चलो अब हम इसको खोलते हैं। स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको हम खोलेंगे। ये इसके स्क्रू लगे हुए हैं। पीछे से भी इसके स्क्रू लगे होते हैं। आहिस्ता-आहिस्ता इसको हम खोल के दिखाते हैं। स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके स्क्रू हम खोल रहे हैं। जब स्क्रू सारे खुल जाएंगे तो फिर आप उसका कवर ओपन करें। हल्का से पुश करें तो ये ओपन हो जाएगा कवर इसका। ये देखिए ये ओपन हो गया। ये देखिए मिट्टी वगैरह डस्ट होती है इसकी, जो है ना ऊपर जाली से अंदर आ जाती है। ये इसका सारा सिस्टम है माइक्रोवेव ओवन। मेन सप्लाई वगैरह और हीटर इसमें लगा होता है। ये आपके सामने है जो मल्टीमीटर की मदद से हम इसकी सप्लाई चेक करेंगे। मेन सप्लाई में प्रॉब्लम है या उससे आगे कोई प्रॉब्लम आ रही है। मेन सप्लाई की रीड जो है उसको हम कंटिन्यू पे मल्टीमीटर की मदद से चेक करेंगे। दोनों साइडों से मेन सप्लाई के पॉइंट आपस में शॉर्ट करके चेक करेंगे।
जानते नहीं हैं इस काम को इलेक्ट्रॉनिक्स के, तो वो बिल्कुल भी इसको रिपेयर करने की कोशिश न करें, क्योंकि बहुत ही ख़तरनाक हो सकता है। इसलिए आप ठीक कर लो। Please do not repair in home. ये देखें इसका फ्यूज़ जो है ना, ये मुझे लग रहा है ये ठीक नहीं काम कर रहा। ये मैंने चेक किया तो इसमें कोई मसला है। इसका पे मल्टीमीटर की मदद से अब हम इस फ्यूज़ को चेक कर लेते हैं कि ये रीडिंग दे रहा है या नहीं। दोनों पॉइंट में मल्टीमीटर से लगाए हैं तो इसकी रीडिंग तो शो नहीं हो रही। ये जला हुआ है। इसको रिप्लेस करना पड़ेगा। ये एक नया फ्यूज़ में लेकर आया हूँ 8 एम्पेयर 220 वोल्ट और 8 एम्पेयर का ये फ्यूज़ है। इसको अब हम मल्टीमीटर की मदद से चेक करते हैं। ये देखिए ये दोनों पॉइंट पे लगाया है तो इसकी रीडिंग शो हो रही है। इसका मतलब हमारा न्यू वाला फ्यूज़ जो है बिल्कुल ठीक है। अब हम इसको इंस्टॉल करते हैं सर्किट में। बिल्कुल आसानी के साथ वो इंस्टॉल होते हैं, इसका कोई इतना मसला नहीं है। एक साइड से स्क्रू ड्राइवर की मदद से ऊपर से प्रेस करें तो एडजस्ट हो जाएगा। ये मुकम्मल हो गया तो अब हम इसको जो है ना कवर लगा के इसको तसल्ली से चेक करेंगे ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। कभी भी इसको ओपन कवर में जो है ना टेस्ट ना करें, क्योंकि कोई भी मसला हो सकता है। स्क्रू ड्राइवर की मदद से जैसे हमने कवर को ओपन किया था वैसे एक एक करके स्क्रू इसमें लगा दें। मुकम्मल तौर पर कवर को फिट करें, उसके बाद ही इसको चेक करें। मेरी वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं। आप बिल्कुल भी घर में ये कोशिश ना करें, ना ट्राई करें इसको कि हम घर में इसको रिपेयर करें, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक हो सकता है।
ये देखिए कवर को हमने बंद कर दिया है। नॉर्मल फिटिंग के बाद हम इसको जो मेन सप्लाई 220 वोल्ट हम इसको देंगे और चेक करेंगे ये वर्किंग कंडीशन में आया या नहीं। ये देखिए ये कवर को हमने फिट कर दिया है। कवर को फिट करने के बाद हम इसको सप्लाई देकर चेक कर लेते हैं। इसका 2 पिन शो है। आपके सामने ये बिल्कुल ठीक काम कर रहा है और हमारा जो इसका फ्यूज़ बिल ख़राब था जिसकी वजह से इसको मेन सप्लाई नहीं मिल रही थी और ये ऑन नहीं हो रहा था। अभी मैं आपको कोई चीज़ इसमें गर्म करके दिखाता हूँ। ये देखिए कवर कैसे गर्म हो रहा है। ये लाइट ये अब काम कर रहा है तो उसका फॉल्ट बिल्कुल आसानी से हमने दूर कर लिया। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया।